अगर आपको बहुत तेज खांसी हो तो ये पत्ता जो है आपके खांसी को बहुत ही जल्दी ठीक कर देता है। इसे हम लोग बंगाली में बासुक पाता कहते हैं। तो इसे बस तोड़ लेना है। इसमें वाइट वाइट फूल आते हैं समर में। अब इसको अच्छे से धो लेंगे। अब इसको तोड़ करके हम डाल चुके हैं। अब इसको हम इसका रस निकाल लेंगे। अब इन दोनों को अच्छे से मिला लेना है। ये तैयार हो चुका, ये देखिए तैयार हो चुका है। अब ये है मेरे हस्बैंड, इनको बहुत खांसी है। हो गया। तो ये 4-5 दिन के अंदर खांसी जो है बिल्कुल खत्म हो जाता है। तो आप भी ट्राई करें। अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक एंड शेयर।